हेलो चिल्ड्रन, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर गुड एंड यू आर सेफ एट योर होम। चिल्ड्रन, दिस इज़ योर सोशल साइंस बुक एंड दिस इज़ द सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ सिविक्स बुक। चिल्ड्रन, वी आर रीडिंग चैप्टर 10, लॉ एंड सोशल जस्टिस। टुडेज टॉपिक इज भोपाल गैस ट्रेजेडी। सो लेट्स स्टार्ट। द वर्ल्ड्स वर्स्ट इंडस्ट्रियल ट्रेजेडी took place in Bhopal 24 years ago. Union Carbide UC, an American company, had a factory in the city in which it produced pesticides. At midnight on 2nd December 1984, methyl isocyanate, MIC, a highly poisonous gas, started leaking from this UC plant. Remembers Aziza Sultan, a survivor. At about 12:30 a.m., I woke to the sound of my baby coughing badly. In the half light, I saw that the room was filled with a white cloud. I heard people shouting, "Run, run!" Then I started coughing, with each breath seeming as if I was breathing in fire. My eyes were burning. Within 3 days, more than 8,000 people were dead. Hundreds of thousands were maimed. Most of those exposed to the poison gas came from poor working class families, of which nearly 50,000 people are today too sick to work. Among those who survived, many developed severe respiratory disorders, eye problems, and other disorders. Children developed peculiar abnormalities, like the girl in the photo. Like this, here is given a picture, photo. See here, this is also a picture. The disaster was not an accident. UC had deliberately ignored the essential safety measures in order to cut costs. Much before the Bhopal disaster, there had been incidents of gas leak killing a worker and injuring several. Despite the overwhelming evidence pointing to UC as responsible for the disaster, it refused to accept responsibility. In the ensuing legal battle, the government represented the victims in a civil case against UC. It filed a $3 billion compensation case in 1985, but accepted a lowly $470 million in 1989. Survivors appealed against the settlement, but the Supreme Court ruled that the settlement amount would stand. UC stopped its operations but left behind tons of toxic chemicals. These have seeped into the ground, contaminating water. Dow Chemical, the company who now owns the plant, refuses to take responsibility for cleanup. 24 years later, people are still fighting for justice, for safe drinking water, for health care facilities and jobs for the people poisoned by UC. They also demand that Ederson, the UC chairman, who faces criminal charges, be prosecuted. तो चिल्ड्रन, भोपाल गैस ट्रेजेडी, यह ट्रेजेडी हमारे देश में, हमारे स्टेट मध्य प्रदेश में भोपाल में ही हुई थी। इसमें 24-25 साल पहले लगभग यूनियन कार्बाइड, एक अमेरिकन कंपनी थी जो कि यूनियन कार्बाइड गैस बनाने की फैक्ट्री चलाती थी वहाँ पर सिटी में ही, ये पेस्टिसाइड्स बनाने का काम करते थे।
2 दिसंबर 1984 की मध्य रात्रि को जो है इस प्लांट से लीकेज, यूसी प्लांट ही कहलाता था, इस प्लांट से लीकेज स्टार्ट हो गया। और इसमें आपको याद होगा, आपने तो शायद ही सुना हो, लेकिन अजीजा सुल्तान जो थी उन्होंने बताया, जो कि इस ट्रेजेडी से जीवित बच गई थी, उन्होंने बताया कि रात के लगभग 12:30 बजे मेरी नींद खुली, मेरा बच्चा बुरी तरह से खांस रहा था, और जैसे ही मेरी नींद खुली तो मुझे आवाज़ें सुनाई दी लोगों की चीखने चिल्लाने की, और वो कह रहे थे भागो भागो, और इसके साथ ही मुझे भी बहुत तेज़ी से खांसी आने लगी, और इसके बाद मेरी आँखें जो थी बहुत ज़्यादा जल रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि हम किसी आग के उसमें सांस ले रहे हैं, आग के एटमॉस्फेयर में। 3 दिनों के भीतर ही लगभग 8,000 लोग जो थे वो मारे गए थे, और हज़ारों लोग जो थे वो किसी न किसी बीमारी का शिकार हो गए थे, अपने अंग खो चुके थे। बहुत सारे लोग जो थे, लगभग 50, इस त्रासदी में ज़्यादातर जो गरीब परिवारों के लोग थे वही इस त्रासदी का शिकार हुए, और लगभग 50,000 जो लोग थे वो बीमार हो गए, और या फिर उन्हें में किसी न किसी प्रकार का डिसऑर्डर का, आँख खराब होना और शरीर खराब होना, ये कई प्रकार के, और सांस लेने में दिक्कत आना, ये इस टाइप से बहुत सारे उनको एबनॉर्मेलिटीज़ आ गई बच्चों में, ये सारी चीज़ें हुई जैसे कि पिक्चर्स में आप देख रहे हैं। ये जो डिज़ास्टर हुआ ये एक्सीडेंट नहीं था, अचानक से नहीं हुआ, ये किसकी, यो यूसी जो अमेरिकन कंपनी जो कि पेस्टिसाइड्स बनाती थी, इनकी लापरवाही की वजह से हुआ, क्योंकि इन्होंने जो सेफ्टी प्रिकॉशंस होते हैं, सेफ्टी मेजर्स, उन्होंने उनको नहीं लिया इसका, कि वो पैसे बचा सके, क्योंकि उसमें पैसे इन्वेस्ट होते, तो पैसे बचाने के लिए उन्होंने सेफ्टी मेजर्स जो थे वो नहीं लिए। इसके पहले भी एक बार जो है वो गैस लीक हो चुकी थी, जिसमें कि एक वर्कर जो मारा गया था और कई लोग बीमार हुए थे, फिर भी उन्होंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया। अब जब चेक किया गया, सारा इन्वेस्टिगेशन हुआ, तो इस डिज़ास्टर की जिम्मेदारी जो यूसी पेस्टिसाइड बनाने वाली कंपनी थी, अमेरिकन कंपनी, उसके ऊपर निकली। लेकिन इसके बाद जो हमारी गवर्नमेंट थी उसने इस कंपनी के ऊपर लगभग $3 बिलियन का कॉम्पनसेशन मांग की 1985 में, लेकिन सिर्फ 470 मिलियन ही 1989 में एक्सेप्ट किए गए इस कंपनी के द्वारा और कोर्ट के द्वारा। उसके बाद इस जो ये केस जो इसका डिसीजन हुआ उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में भी याचिका दायर की गई, लेकिन वहाँ से भी जो अमाउंट था वो नहीं बढ़ा। फिर इसके बाद जो यूसी ने था, उस यूसी जो थी अमेरिकन कंपनी, उसने काम तो वहाँ रोक दिया, लेकिन जो जहरीले केमिकल्स थे, टॉक्सिक केमिकल, वहीं छोड़ दिए, और वो धीरे धीरे रिस कर ज़मीन में जा रहे हैं, और इससे जो वहाँ का पानी है, जो ज़मीन है, वो सारी दूषित हो गई है, वहाँ पर पानी भी सेफ नहीं है, इसके साथ साथ जो ज़मीन है उसकी फर्टिलिटी भी समाप्त हो गई है, प्लांट्स नहीं हो पा रहे हैं, तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान वहाँ पर हैं। 20 ईयर्स के बाद जो लोग थे उन्होंने आज भी वो जस्टिस के लिए लड़ाई कर रहे हैं। सेफ ड्रिंकिंग वाटर, अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़, जॉब, ये सारी चीज़ें जो हैं उसके लिए वो आज भी स्ट्रगल कर रहे हैं। अब यूसी जो थी उन्होंने ये जो जहरीली गैस थी इससे उन्होंने अपना पल्ला झाड़ लिया, और लोग जो हैं आज डिमांड कर रहे हैं जो एंडरसन जो यूसी के चेयरमैन थे कि उन्हें सज़ा दी जाए, और इसके लिए वो आज भी प्रयासरत हैं। तो चिल्ड्रन, इस तरह से हमने भोपाल गैस ट्रेजेडी आपकी बुक में दी गई है, ये हमने देखा आज। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर देखेंगे कि किस प्रकार से जो राइट्स बने हुए हैं इनका, यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन भी हुआ भोपाल गैस ट्रेजेडी में, और जितना उनको कॉम्पनसेशन मिलना चाहिए था लोगों को वो नहीं मिल पाया, और भी चीज़ें जो हैं जो कंज्यूमर्स के लिए या फिर जो लोगों की सुरक्षा को, लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए जो राइट्स गवर्नमेंट के द्वारा बनाए जाते हैं वो किस प्रकार से लागू होते हैं, वो सब चीज़ों को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। टिल देन, गुड डे।